भाई मेरा हेयर ड्रायर ही खराब हो गया, सुबह बाल सुखा दे। अरे फिर तो नया लेना पड़ेगा। हाँ ये देख 2800 का है, कुछ तो 4000 के ऊपर के भी है। इतना महंगा बाल सुखाने की मशीन ही तो है। अब सोच रहा हूँ ये कंपनियां कितना कमाती होगी, ये बनाने में कितना खर्चा आता होगा। शायद 800-900 मैक्सिमम 1000। तो बाकी सब प्रॉफिट, एक पीस पर ये 2000 रुपए तक कमा लेते। और हर घर में हेयर ड्रायर होता ही है। सच में हेयर स्टाइल से ज्यादा तो इनका बिजनेस सेट है। चलो छोड़, पहले ऑर्डर कर लेता हूँ, नहीं तो सुबह बाल गिले ही रहेंगे।